हेलो गाइस, आज की वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं डाउनलोड रिंगटोन सेट कैसे सेट करें। तो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे मिट्टी के टिब्बे डाउनलोड कंप्लीट हो चुकी है मेरी यहाँ पे। तो गाइस, इसे सेट कैसे करें। तो गाइस, सबसे पहले आपको सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है। आपको रिंग सिम 1 या सिम 2 रिंगटोन 1 में करना है, सिम 2 पे करना है। तो गाइस, इस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना और ऐड रिंगटोन पे क्लिक करना है। ऐड रिंगटोन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे डाउनलोड पे जाएं, थ्री डॉट पे, और ये जो मिट्टी के टिप है इस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मिट्टी के टिब्बे यहाँ पे ऐड होगी और इस पर क्लिक कर दीजिए। तो गाइस, अब यहाँ पे हमारी रिंगटोन सेट हो चुकी है, ब्लू टिक हो चुका है, मतलब ब्लू सा गोला हो चुका है, और यहाँ पे ओके कर दीजिए। तो गाइस, अब हमारी मिट्टी के टिब्बे रिंगटोन सेट हो चुकी है। सो गाइस, वीडियो चली तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।